Hello guys, welcome back to Class of Learning. You are with RAHUL SHARMA, your guide for today's class. Generally for today's class, आपने कहा किसी चीज को workout करने के लिए हमें shoes लेके आखिर तक पढ़ना होता है. Exactly right. शुरू से आखिर तक. And today we are going to discuss a certain topic that is really very important for business environment. Yeah, that's today. That today we are going to have a class for business environment. Exactly one of the most important topic for business studies students. Those are studying commerce in 12th class and must find, definitely they are going to find the certain difficulty while dealing with a business environment. Hey, kya business environment? Kaise kaam karna hai? Hamein kin cheez ko dhyan rakhna hai? इस क्लास में हम शुरू से के आखिर तक वो सारे पॉइंट्स क्लियर करेंगे जो आपके पेपर में क्वेश्चन की फॉर्म में आएगा. एंड दिस इज ऑन द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन फॉर दोज हु आर गोइंग टू अटेम्प्ट द बोर्ड्स. एग्जैक्टली, आपने कहा सर बिजनेस एनवायरनमेंट एक ऐसा टॉपिक है जिसको थोड़ा लीक से हटके डील किया जाता है. आपके तो मैनेजमेंट में एक टॉपिक आता है बिजनेस एनवायरनमेंट. सर उस टॉपिक को रूल आउट करने के लिए हमें ध्यान रखना कौन सी चीजें दिमाग में रहेंगी. What are the factors that we need to keep in my mind while dealing with the question of business environment? The changes that take place while the change in policy of government. Exactly, change in government policies. The impact of change in government policies on business and other things. That is something very important. आपने कहा इस क्लास में हम जो डील करेंगे हम उस टॉपिक को वर्कआउट करेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिसको रूल आउट करना हमारे लिए जरूरी. How are you going to work it? Before going further, I want people, those who have been watching this video, do subscribe the channel so that I'll be able to give more, definitely give more through my classes. These classes are going to help those students, those who want to grab maximum in a short span of time. As boards are not very far now, you need to prepare question by question. And then there's the first question that comes into my mind for all of us is that now what is the impact of government policy changes? Exactly, what is the impact of government policy changes on business environment? Sir, haan, business environment pe kya change aata hai? How are we going to rule out the impact of change in government policy? Aapne kaha sir reform, definitely the reform that take by government. Theek hai, uske baad kya impact aaya? Hamari economy mein kya fark aaya? Hamare business environment mein kya fark aaya? Hum usko rule out karenge. आज की क्लास पूरी तरह उस पे डिवोट करती है कि किन फैक्टर्स को दिमाग में रखना है. व्हाइल वी मेंशन द सर्टेन फैक्ट्स वी हैव टू डिसाइड ईच एंड एवरी पॉइंट दैट व्हाट आई वांट यू टू डू. आपने कहा सर हाउ विल गोइंग टू वर्क इट आउट, आप प्लीज बताओ. तो लेट्स सी, लेट्स चेक इट आउट द बेसिक दैट इज रियली द बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ दिस आंसर. द फर्स्ट थिंग दैट मस्ट कीप इन माय माइंड व्हाइल टॉकिंग अबाउट द इंपैक्ट ऑफ गवर्नमेंट पॉलिसी चेंजेस ऑन बिजनेस एनवायरनमेंट, नंबर 1 इंक्रीजिंग कंपटीशन. Yeah, that's true. Increasing competition. You have to work out the new economic policy of India. Liberation, privatization, globalization. Exactly. The very first change that take place in India by making de-licensing. अगर आप लोगों को याद है थोड़ा भी de-licensing करने से सबसे ज्यादा फर्क पड़ा कि बाहर की कंपनीज इंडियन मार्केट में एंटर हो गई. अच्छा, बाहर की कंपनीज इंडियन मार्केट में एंटर होती है तो उससे क्या होता है, डेफिनेट लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन बढ़ता है. और जब लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन बढ़ता है तो क्वालिटी प्रोडक्ट जरूरी मैटर करती है. The quality of product matters a lot when there's a huge competition. The first thing that was there is the increasing competition. That's true. The increasing competition. How the competition rises? As I told you earlier, liberation has made the foreign companies come to India. And while they came to India, they have large technology. Exactly, the good technologies and other things to do. The production on a high scale. And they give a tough competition to all industries that have been setting in our economy. The first thing that was being very important is increased competition. हमने कहा सर हमको define कैसे करेंगे? तो हमें de-licensing के point को add on करना है. De-licensing क्या किया? नई entries, नई firms को entry दी economy के अंदर, जिससे अंदर competition का level बढ़ गया. So the very first point while writing the impact of government policies is the increase in competition. Then jump up to the next one. That is more demanding customers. अच्छा जब क्या होता है, जब market में चीजें जरूरत से ज़्यादा होती हैं, firm बहुत सारी होती हैं, तो customer demanding होता है. उसको हर चीज़ अच्छी quality चाहिए. और customer की सोच गलत नहीं है. We are to the customers. हम भी किसी को customer की तरह deal करते हैं. And when we will have lots of definite choice of things, we go with the maximum opportunities. कि हमें चीप और बेस्ट क्या मिल रहा है, सबसे बड़े क्या मिल रहा है, तो डिमांडिंग कस्टमर बढ़ गए.
मार्केट में कंपटीशन बहुत हाई लेवल पे है, चीजें मार्केट में मिल रही हैं और अच्छी टेक्नोलॉजी की मिल रही हैं, तो व्हाई शुड गो फॉर दैट? सो द कस्टमर मोर डिमांडिंग. ऑलवेज रिमेंबर द फर्स्ट थिंग दैट कम टू माइंड, अगर आपकी टेक्नोलॉजी इंप्रूव होती है, अगर आपका कॉम्पिटिशन बढ़ता है, तो कस्टमर डिमांडिंग होगा. द फर्स्ट इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन, द सेकेंड वन मोर डिमांडिंग कस्टमर्स. Then jump up to the next one, rapid change technology environment. Exactly, rapid change in technological environment. Sir, the new firms come with the new technologies, and that new technologies make your production go higher and cost of production go cheaper. टेक्नोलॉजी वर्क्स फॉर यू. टेक्नोलॉजी हर चीज को अपडेट करती है, धीरे धीरे चीज की टेक्नोलॉजी बढ़ती है, और जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती है तो चार्जेस कम होते हैं और प्रोडक्शन बढ़ती है. रिमेंबर द पॉइंट ऑफ प्रोडक्शन, उसमें क्या था, नॉट रिस्ट्रिक्टेड, द मैक्सिमम नॉट रिस्ट्रिक्टेड आउटकम, ये आपके दिमाग में रहना चाहिए. द फर्स्ट थिंग दैट कम्स, आपने कॉम्पिटिशन बढ़ा, सेकेंड आपने बोला सर हमारे पास कस्टमर डिमांडिंग हो गया, जब कस्टमर डिमांडिंग होगा कॉम्पिटिशन बढ़ जाएगा, तो टेक्नोलॉजी में चेंज आना नेचुरल है. तो तीन पॉइंट्स हमारे अभी तक क्लियर हुए, हमने कहा हाउ वी आर गोइंग टू वर्क आउट, एंड देन जंप अप टू द नेक्स्ट वन. दिस इज समथिंग वेरी इजी, आपको बड़े इजी कॉप अप करना है. आप हर पॉइंट को डिफाइन करेंगे, याद रखना इज अ बिजनेस स्टडीज, एंड व्हाइल इट्स अ मैटर ऑफ बिजनेस स्टडी टू गेट मास इन बिजनेस स्टडी, यू मस्ट हैव अ गुड प्रेजेंटेशन स्किल्स. देन जंप अप टू फोर्थ वन, द नेसेसिटी फॉर चेंज. चेंज याद रखना, चेंज, इफ यू वॉन्ट टू चेंज द सोसाइटी फर्स्ट चेंज योरसेल्फ. तो इट्स अ नेसेसिटी को चेंज, हर आदमी को चेंज करना होगा. अगर आप आज भी आउटडेटेड हो, पुराने तरीके से चल रहे हो, तो नोबडी वुड प्रेफर यू. फ्रेंकली से इट्स अ मैटर ऑफ बिजनेस, एंड बिजनेस में अगर आपको आगे बढ़ना है, यू हैव टू गेट कंपटीशन टू अदर्स, देन यू नीड टू मेक अ चेंजेस. यू हैव टू ऑप्ट अ गुड टेक्नोलॉजी, यू हैव टू गो विद द न्यू ट्रेंड्स. हर बिजनेस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे गवर्नमेंट की कोई भी पॉलिसी रिफॉर्म में चेंज आता है, तो उसको चेंजेस बनाने पड़ेंगे. दे हैव टू मेक चेंजेस, दैट इज नेसेसिटी फॉर चेंज. एंड देन द नेक्स्ट पॉइंट कम्स विद दिस, दैट इज द नीड फॉर डेवलपिंग ह्यूमन रिसोर्सेज. या एग्जैक्टली, आपके ह्यूमन जो काम कर रहे हैं उनको डेवलप करना पड़ेगा. इफ दे आर नॉट बीइंग वेरी कंफर्टेबल विद द कंप्यूटर द न्यू टेक्नोलॉजीज, यू नीड टू मेक देम, ट्रेन देम. एज यू मस्ट हैव गो थ्रू बाय स्टाफिंग, जहां पे आप रिक्रूट करते हो, रिक्रूट करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, जहां ऑन जॉब ट्रेनिंग होती है, हम उनको अपडेट करते हैं. विल ग्राइंड टू ग्रैब अपडेट द पीपल, दोज आर वर्किंग विद एन ऑर्गेनाइजेशन. उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले हर आदमी को अपग्रेड किया जाए. तो सेम इज हियर, द नीड फॉर डेवलपिंग ह्यूमन रिसोर्सेज. जो भी ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, हमें उनको डेवलप करना है. तो शुरू से लेकर आखिर तक, अभी तक स्टेप वन बाय वन चल रहे, कुछ भी अलग नहीं था. ये क्वेश्चन 6 नंबर का पकाना है, ये अपने दिमाग में रखेंगे. हाउ गोइंग टू ग्रो, द फर्स्ट थिंग दैट कम्स इन माय माइंड इज इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन. जब इंक्रीज होता कॉम्पिटिशन, क्या आता है, मोर डिमांडिंग कस्टमर. सर, व्हेन द मोर डिमांडिंग कस्टमर कम्स, सो दिस इज अ रैपिड चेंज इन टेक्नोलॉजी. एक्जेक्टली, रैपिड चेंज इन टेक्नोलॉजी, एंड देन नेसेसिटी फॉर चेंज. And then necessary change is responsible for the need of developing exactly human resources. फिर हमारे दिमाग में एक चीज आती है, सर दिस इज ऑल अबाउट मार्केट ओरिएंटेशन. मार्केट एक सेगमेंट बन चुकी है जहां पे हर चीज को नई फेज लेके आना है. मार्केट में हर चीज अपडेट होगी, इस मार्केट ओरिएंटेशन. अगर आप बोलते पहले मार्केट अपने हिसाब से चलती थी, आज मार्केट लोगों के हिसाब से चलती है. मार्केट गो विद द फ्लो ऑफ द डिमांड एंड सप्लाई. जिस चीज की मार्केट में डिमांड होगी, हमें उसकी सप्लाई करनी होगी. आज मार्केट में प्रोड्यूसर अपने हिसाब से चीजें नहीं लेके आता, आज वो मार्केट को रिसर्च करता है. दिस इज अ कंप्लीट पैनल, मार्केट रिसर्च, मार्केट मैनेजमेंट. रीजन, दे वांट टू नो व्हाट द कस्टमर वांट. सो ऑल द पॉलिसीज दोज आर रिलेटेड हियर आर बीन वर्किंग फॉर द मार्केट ओरिएंटेशन वर्क्स. द मार्केट ओरिएंटेशन वर्क्स आउट द नीड ऑफ कस्टमर्स, व्हाट द कस्टमर एक्चुअली वांट. कस्टमर को क्या चाहिए, व्हाट द कस्टमर नीड्स, हमें उन चीजों को वर्कआउट करना पड़ेगा. एंड देन जब आप बोला रिडक्शन बजटरी सपोर्ट, एक्जेक्टली रिडक्शन बजटरी सपोर्ट्स फॉर द पब्लिक सेक्टर्स. इन अर्लियर फेजेस गवर्नमेंट डू सपोर्ट दीज एक्जेक्टली इंडस्ट्रीज, दो द बीन पब्लिक इंडस्ट्रीज, बट नाउ द पब्लिक इंडस्ट्री हैव टू सर्वाइव बाय देयर ओन. अब उनको खुद सर्वाइव करना है, बिकॉज उनको जो सपोर्ट मिलती थी फाइनेंशियल सपोर्ट, वो धीरे धीरे कम होती आ रही. दे हैव टू स्टैंड ऑन देयर ओन फीट्स. As it's a competitive world, and when you're in competition, you have to stand by your own. Remember, those who can survive definitely will grow one day.
So this is a simple and easy explanation of the factors that affect business environment, or exactly the factors that affect due to government policy changes. Hope you like this video, and do remember to subscribe the channel and share this video with the maximum of the students so they too can get the benefit while working out with this video. And I want students to write down these points while you're listening this video or watching this video. You need to have a pen and notebook with you so that you can write down the points and keep all the details, explanation that were being given by me while giving a lecture. Hope you get this, and then remember one thing. ये जस्ट शुरुआत है, अभी बहुत सारे लेक्चर बाकी हैं जो आपके लिए डेफिनेटली बहुत बेनिफिशियल होंगे. आई वॉन्ट ऑल यू पीपल टू डू योर वर्क इन अ एक्यूरेट मैनर सो दैट आई बी एबल टू गिव यू द बेस्ट दैट आई वॉन्ट थ्रू दीज वीडियो क्लासेस. होप यू लाइक दिस वीडियो. मिलते हैं.